बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात। तो प्रॉपर दोस्तों आज बताने वाले हैं, जिस तरीके से आपने स्टार्टिंग में देखा कि ये साउंड इफेक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा लोगों का ये ज़रूरत रहता है, क्योंकि वो जो फनी वीडियो बनाते हैं या फनी कॉमेडी वाली वीडियो बनाते हैं या कहीं ना कहीं फनी चीज़ें लगानी रहती है, तो वो लोग ज़रूरत रहता है उन लोगों को, तो वो लोग ढूंढते हैं कि यार कहाँ से इसको लें और कॉन्फिडेंट भी नहीं आए और ये अच्छे तरीके से हम लोग लगा भी पाएँ। तो कैसे हम लोग लगाया जाता है, कैसे डाउनलोड किया जाता है, वो इस वीडियो में प्रॉपर आपको बताने वाले हैं अच्छे तरीके से। तो यार इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। अगर चैनल बनाया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का जरूर सेट कर दीजिएगा। और बहुत फनी फनी साउंड है और फनी फनी मीम्स वगैरह होती हैं, जैसा कि आपको ये जैसे मीम्स वगैरह हैं और इस तरीके की जो मीम्स होती हैं, जैसा कि मैं स्टार्ट ये लगा कर देखता रहता हूँ और ये आपको जैसा कि लगा कर दिखाता रहता हूँ, ये देख लीजिएगा इस तरीके से मीम्स वगैरह ये आप अच्छे तरीके से डाउनलोड करना सीख जाओगे और मैं आपको अच्छे तरीके से बता दूंगा कैसे लगाया जाता है, कैसे डाउनलोड किया जाता है, पूरा इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए चलते अपने स्क्रीन पर और आप लोगों को प्रॉपर अच्छे तरीके से बताता हूँ। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ फाइनली अपने स्क्रीन पर और आपको बताने वाले हैं कि कैसे साउंड इफेक्ट डाउनलोड करते हैं, वो भी कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले चलते हैं। देखो एक तरीका मैं बताऊंगा, पहले तो यहाँ से क्रोम ब्राउजर पर जाना है आप लोगों को। ठीक है, यूट्यूब स्टूडियो लॉगिन आपको डाल लेना है। ठीक है, यहाँ पर आपको डाल लेना है गूगल पर। उसके बाद क्या करना है, लॉगिन कर देना। लॉगिन वाले ऑप्शन पर जब क्लिक करोगे तो आपका डिस्टर्ब मोड में चालू हो जाएगा। इस तरीके से डिस्टर्ब मोड में चालू हो जाएगा। तब आपको अभी दिखाता हूँ कहाँ से हम लोगों को साउंड इफेक्ट लेना है। यहाँ से आप अगर लेते हैं ना तो एक भी कॉपीराइट नहीं आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको चालू कर लेना डिस्टर्ब बोर्ड। तो उसके बाद क्या होता है, ये देखिए ऑप्शन आता है, यहाँ पर सारे ऑप्शन आते हैं। यहाँ पर एक आता है म्यूजिक वाला ऑप्शन, तो इस पर हम लोग क्लिक कर देते हैं। इस तरीके से जब हम लोग क्लिक कर देंगे ना तो यहाँ पर और भी म्यूजिक आते हैं, मतलब आप अपने वीडियो में लगाने के लिए यहाँ से म्यूजिक डाउनलोड जब करोगे ना तो एक भी परसेंट का कॉपीराइट नहीं आएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर क्लिक करके बजाकर भी देख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से यहाँ से आप क्लिक करके बजा कर भी देख सकते हो। फिर उसके बाद क्या होता है, ये देखिए स्ट्रीट वाला है और उसके बाद क्या है, ये है एक ऑप्शन साउंड इफेक्ट, बीच में साउंड इफेक्ट है। तो साउंड इफेक्ट पर जब हम लोग जाते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, हर एक तरीके का साउंड इफेक्ट आता है। जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख लीजिएगा, आराम से ढूंढ लीजिएगा। मतलब साउंड इफेक्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, वो भी एक भी परसेंट का कॉपीराइट नहीं आएगा। तो यहाँ से आप लोगों को देख लेना है, बिल्कुल आसान आसान तरीके से आप लोगों को यहाँ से मिल जाता है। ठीक है, चलो एक ऑप्शन तो ये हो गया। ठीक है, एक यहाँ से। और दूसरा ऑप्शन क्या है, आप यूट्यूब पर भी जा करके डाउनलोड कर सकते हो। जैसा कि मैंने पहले लगा रखा था उस तरीके का यूट्यूब से भी डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से। यहाँ पर क्या डालना है, फनी साउंड इफेक्ट। ठीक है, यहाँ डालना है फनी साउंड इफेक्ट। ठीक है, इस तरीके से जब आप लोग डालोगे तो यहाँ पर फनी साउंड इफेक्ट वगैरह आ जाता है। इस तरीके से फनी साउंड इफेक्ट आ जाता है। ठीक है, आप लोग यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, डाउनलोड करने का तरीका, जब इस तरीके से साउंड इफेक्ट डालोगे ना तो यहाँ पर इतने सारे साउंड इफेक्ट आएंगे, जो आपको चाहिए वो आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो आप बड़े बड़े क्रिएटर लगाते हैं वो साउंड इफेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से। ठीक है, तो दोस्तों एक तरीका ये होगा। फनी मीम्स कहाँ से लेते हैं अभी दिखाते हैं। जैसा कि आप लगा के रखे थे फनी मीम्स, मीम्स डालोगे तभी आएगा फनी मीम्स क्लिप। ठीक है, जब फनी मीम्स क्लिप डालोगे ना तो इस तरीके से आप ये देखिए, मतलब फनी मीम्स वगैरह इस तरीके से आते हैं। आप लोग जो चाहिए वो डाउनलोड कर सकते हो। ये देखिए इस तरीके से आप जो चाहिए वो डाउनलोड कर सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से। बहुत ही आसान तरीका है भाई। तो आप लोगों को ये तरीका काफ़ी पसंद आया होगा। ठीक है, आप लोग जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है, जब आप इस तरीके से डाउनलोड कर लेते हो उसके बाद आपको लगाना भी कैसे है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, जैसे कि मान लो आप कहीं ना कहीं वीएन ऐप यूज करते हो तो वीएन ऐप में जैसे जाते हो। ठीक है, वीएन ऐप में गए तो कहीं ना कहीं आपको कोई वीडियो आपको अगर जब एडिट करना होता है तो प्लस वाला आइकन पर जाते हैं। प्लस वाला आइकन पर जाने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करते हैं। न्यू प्रोजेक्ट के बाद आप कहीं ना कहीं कोई वीडियो यहाँ से लेते हो। ठीक है, जो कोई भी वीडियो आप यहाँ से लेते हो तो इस तरीके से मैं यहाँ पर ये वाला वीडियो लेता हूँ। इस तरीके से मैं ये वाला ले लेता हूँ। यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस हो रहा है, थोड़ा टाइम लगता है। ठीक है, तो इस तरीके से मैं रियल बता रहा हूँ भाई, कोई भी कट वट नहीं करूँगा, रियल। तो इस तरीके से आप यहाँ से ले लेते हो। जब लेने के बाद इस तरीके से ये वीडियो आ जाता है। तो ये मैंने अपना एक फ़नी वीडियो बनाया था तो उसी में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ये आपको जो इनपुट पीछे आता है इसको आप कट कर दीजिएगा। ठीक है, अब जैसे कि मेरा ये मेरा वीडियो है। ठीक है, तो इस तरीके से अब इसको क्या करना है, इसमें फ़नी वीडियो सॉन्ग मतलब सॉन्ग लगाना है या फ़नी वॉइस लगाना है, कुछ भी लगाना है। तो क्या करना है हमको,
पहले साउंड वाले पर जाना है, साउंड म्यूजिक पर जाना है। अब जो मैंने डाउनलोड कर रखा था माई म्यूजिक पर गए, ठीक है, म्यूजिक लाइब्रेरी गए, फिर उसके बाद जो अपन डाउनलोड कर रखा होगा, ठीक है, वो आप यहाँ से ढूंढ लीजिएगा आपने जो डाउनलोड कर रखा है, ठीक है। जैसे कि मान लो ये वाला मेरा है, ठीक है, ये वाला इस तरीके से। जैसे कि ये वाला मैंने लगाया, ये वाला काफ़ी अच्छा लगा। तो इस तरीके से आप भी लगा सकते हो। फिर उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर वीडियो वाले ऑप्शन पर जाना है। उसके बाद क्या करना है, जो पीछे हम लोग मीम्स वगैरह लगाते हैं वो आपको कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बता दूँ। इस तरीके से जैसे मीम्स डाउनलोड कर लेना, जैसे मैंने बताया। यूट्यूब से डाउनलोड करने के बाद आप यहाँ पर अच्छे से सेट कर सकते हो, ठीक है। देखो इस तरीके से, देखिए बात तो सही है। इस तरीके से आप भी सेट कर सकते हो बिल्कुल आसान तरीके से। फिर यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, यहाँ पर सेव कर लीजिएगा। बिल्कुल आसानी से आपका वीडियो बन के रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो शायद आप लोगों को ये वीडियो अगर पसंद आई होगी, अगर इस वीडियो में कुछ आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चैनल पर आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दो भाई। मिलते हैं नई वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।